हे व्हाट्सअप गाइस, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हिस्टामीन के बारे में। व्हाट इज़ हिस्टामीन एंड हिस्टामीन क्या इतना बुरा है या फिर कुछ उसके बेनिफिट्स भी हैं। क्योंकि हिस्टामीन जब भी वर्ड आएगा तो दिमाग में आपके आ जाएगा छींके और रेडनेस, स्किन इची, हाइव्स। तो चलिए शुरू करते हैं, इसके बारे में जानते हैं कि ये क्या है। हिस्टामीन, व्हाट इज़ हिस्टामीन? हिस्टामीन एक ऑर्गेनिक नाइट्रोजीनियस कंपाउंड है जो जब भी आपकी बॉडी में कभी इंजरी या इन्फेक्शन होगा तो हिस्टामीन रिलीज होता है और ये सिग्नल करता है इम्यून सेल्स को कि जाके भाई उस इन्फेक्शन से लड़ो और इंजरी को हील करो। ये एक सिग्नल और करता है स्वेलिंग का। उस एरिया में जहाँ पे आपके चोट लगी है वहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है, क्योंकि वहाँ पे स्वेलिंग होने के बाद लोकलाइज हीलिंग होती है इम्यून सेल्स की। तो ये काम भी इम्यून सेल्स करते हैं, लोकलाइज हीलिंग। तो ये काम भी हिस्टामीन का है, उनको सिग्नल देना। लेकिन टू मच कैन बी डेट्रीमेंटल, ज़्यादा होना खराब है। कैन कॉज थिंग्स लाइक मोशन सिकनेस, स्पेसिफिक फूड सेंसिटिविटीज, स्पॉन्टेनियस स्किन रैशेज, अल्सरेटिव कोलाइटिस, इवन माइग्रेन्स। ये सब हो सकता है अगर आपकी बॉडी में हिस्टामीन ज़्यादा है। What is histamine intolerance? Histamine intolerance occurs when there is an abnormally high amount of histamine in the body. जब आपकी बॉडी में हिस्टामीन बहुत ज़्यादा होगा, हाई अमाउंट में होगा, तब ये हो सकता है। हिस्टामीन के और कुछ सिम्टम्स देख लेते हैं। हिस्टामीन एक्जिमा कर सकता है, रनी नोज, स्नीजिंग, इची स्किन, हाइज, फ्लशिंग, डायरिया, नोजिया, वॉमिटिंग, एस्थमा, एक्सरसाइज इंड्यूस्ड एस्थमा, सी सिकनेस, कार सिकनेस। ये सब हिस्टामीन की देन है और ये कर सकता है मतलब। और बहुत फ्रीक्वेंटली ये सारे सिम्टम्स आपको देखने मिलेंगे बार बार अगर आपकी बॉडी में हिस्टामीन बिल्डअप हो गया है। और हिस्टामीन बिल्डअप क्यों हो जाता है इसका भी रीज़न जान लेते हैं। कॉजेज़ क्या हैं? कॉजेज़ देखिए मल्टीपल हो सकते हैं, मल्टी फैसेटेड है। जेनेटिक पॉलीमॉर्फिज्म इन एंजाइम्स दैट प्रोड्यूस, डिग्रेड और ट्रिगर हिस्टामीन रिलीज। देखिए जेनेटिकली एक म्यूटेशन हो सकती है कुछ एंजाइम्स में जो प्रोड्यूस करते हैं हिस्टामीन को या उसको डिग्रेड करते हैं, मतलब कि उसको रिड्यूस करते हैं, रिमूव करते हैं बॉडी से, एक्सक्रीट आउट करते हैं, और जो ट्रिगर करते हैं हिस्टामीन रिलीज होना। या फिर क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन भी हो सकती है। गट में इम्बैलेंस हो सकते हैं, सीबो, लीकी गट, या डेफिशिएंसी इन डीएओ। डीएओ एक एंजाइम है जो हिस्टामीन को डिग्रेड करता है, उसमें अगर डेफिशिएंसी है तो फिर भाई हिस्टामीन आपकी बॉडी में बन जाएगा, ज़्यादा बन जाएगा, ज़्यादा अमाउंट में। देखिए आवर बॉडी प्रोड्यूसेस हिस्टामीन, वी हैव एंजाइम्स दैट कैन ब्रेक इट डाउन। हमारी बॉडी जो है वो हिस्टामीन प्रोड्यूस करती है किसी रिस्पॉन्स में, जब चोट लगे या फिर इन्फेक्शन हो, और हमारे पास एंजाइम्स हैं जो उसको तोड़ सकते हैं। आर इंटेस्टाइनल सेल्स, हमारे इंटेस्टाइन में कुछ सेल्स हैं जो प्रोड्यूस करते हैं डीएओ एंजाइम को, और वो तोड़ देता है हिस्टामीन को। जब भी हम कभी हिस्टामीन रिच फूड खाते हैं तो वो हेल्प करता है इसको तोड़ने में, भाई ताकि हमारी बॉडी में हिस्टामीन का ओवरलोड ना हो जाए। हिस्टामीन ओवरलोड माइट अकर इफ दीज एंजाइम्स आर नॉट वर्किंग प्रॉपरली। मतलब कि अगर डीएओ एंजाइम अगर अच्छे से काम नहीं कर रहा है तो अगर आप हिस्टामीन रिच फूड खाएंगे तो आपकी बॉडी के अंदर हिस्टामीन बिल्डअप हो जाएगा। ऑल्सो हिस्टामीन इज प्रोड्यूस्ड विया हिस्टिडीन पाथवे। हिस्टिडीन एक अमीनो एसिड है, इसके पाथवे से भी बनता है हिस्टामीन, आपकी बॉडी में प्रोड्यूस होता है और स्टोर हो जाता है मास्ट सेल्स में, और जब भी कभी ट्रिगर होगा तो ये रिलीज हो जाएगा। अगर हिस्टामीन स्टोर्ड है नॉर्मल अमाउंट में तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपकी एंजाइम्स में कोई दिक्कत आ गई है, पेट में कोई दिक्कत आ गई है, तो फिर आपकी बॉडी में हिस्टामीन एक्सेस में हो जाएगा, फिर वो दिक्कतें करेगा जो सिम्टम्स हमने अभी देखे थे। इन हेल्दी पीपल हिस्टामीन इज एक्सक्रीटेड आफ्टर इट हैज़ डन इट्स जॉब। भैया जब कभी इंजरी हुई या इम्यून रिस्पॉन्स हुआ तो भैया हिस्टामीन ने अपना काम किया और उसके बाद एंजाइम्स ने उसे ब्रेक डाउन करा और एक्सक्रीट कर दिया बॉडी से, क्योंकि ताकि ज़्यादा हिस्टामीन ना बन जाए। एंजाइम्स कौन से करते हैं? वही हमने जो देखा था डीएओ और एक एचएनएमटी, ये भी हिस्टामीन का ब्रेक डाउन करता है। अब देख लेते हैं इन एंजाइम्स को हम कैसे सपोर्ट कर सकते हैं। HNMT requires sufficient levels of B12 and B9 and proper methylation cycle। देखिए इसको चाहिए sufficient B12 levels और B9 levels आपकी बॉडी में, तब ये नॉर्मली काम करेगा। और मिथाइलेशन जो होती है आपकी बॉडी के अंदर एक साइकिल होती है मिथाइलेशन की, एक प्रोसेस होता है,
वो अगर अच्छे से काम कर रहा है तो HNMT अच्छे से काम करेगा और आपकी बॉडी में हिस्टामिन बिल्डअप नहीं होने देगा, क्योंकि ये उसे रिड्यूस कर देगा अगर एक्सेस में होगा तो। DAO रिक्वायर्स सफिशिएंट लेवल्स ऑफ कॉपर, कैल्शियम एंड B6। DAO को अच्छे से काम करने के लिए चाहिए कॉपर की मदद, कैल्शियम की और B6 की। DAO डेफिशिएंसी कैन बी एड्रेस्ड बाय आइदर सप्लीमेंटिंग। देखिए DAO को आप डायरेक्ट सप्लीमेंट भी कर सकते हैं, और अगर SIBO है आपको, SIBO इज कॉजिंग इट, कि भाई SIBO अगर आपको हो गया है तो इंटेस्टाइन में दिक्कत हो गई है, तो वो अब जो है DAO एंजाइम को नहीं ट्रिगर कर रहा, नहीं रिलीज कर पा रहा, तो उस पे पहले काम करिए, गट पे अपने पेट पे पहले काम करिए और उसको ठीक करिए। उसके बाद शायद आपकी DAO डेफिशिएंसी दूर हो जाए, और अगर नहीं होती है, कोई जेनेटिक कॉज है, तो फिर आपको DAO एंजाइम लेना पड़ेगा। और अगर कोई आपका जेनेटिक इशू की वजह से DAO स्लो काम कर रहा है, तो आप कॉपर, कैल्शियम और B6 भी ले सकते हैं। देखिए, लेकिन ये सब चीज़ें आपका हेल्थ केयर प्रोवाइडर, आपका डॉक्टर डिसाइड करेगा, क्योंकि ये चीज़ें एक्सेस में आपको नुकसान भी दे सकती हैं। इसलिए आप अपनी एप्रोप्रिएट डायग्नोसिस कराइए और एक डॉक्टर से कंसल्ट करिए, और उसके बाद ही इन सब चीज़ों को यूज़ करिए। ये वीडियो सिर्फ इंफॉर्मेशनल पर्पस के लिए है। इस वीडियो से कोई भी मेडिकल एडवाइस नहीं दी जा रही है, ये सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। थैंक यू।